क्या आप भी ऐसा सोचते हैं कि किसी की याद करने से हमको हिचकी आती है? तो आप बिल्कुल गलत सोचते हैं। आपके पेट में मौजूद डायफ्राम के एबनॉर्मल तरीके से सिकुड़ने यानी कि कॉन्ट्रैक्शन के कारण ऐसा होता है। हमारे पेट में मौजूद डायफ्राम और फेफड़े यानी कि लंग्स वो तालमेल से काम करते हैं। कई बार आप जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट वाली ड्रिंक्स पी लेते हैं, तो आपके डायफ्राम के नीचे मौजूद स्टमक जो है वो फूल जाता है, जिससे आपके डायफ्राम को सही से काम करने का स्पेस नहीं मिल पाता, जिससे हमारी ऑक्सीजन ठीक से इनहेल नहीं हो पाती और हमें हिकअप्स आती है। ऐसा इसी कारण होता है।